नमस्कार, स्वागत है आपका विंध्य भारत में। मैं आपके साथ साक्षी गुप्ता। पत्थर का जिक्र आते ही हमें पहाड़ों और जंगलों की याद आने लगती है। कई बार आपने सुना होगा कि यहाँ जंगलों से या फिर पहाड़ों से आवाज आती है। पहले के दौर में पत्थरों को आपस में टकराकर सैनिक अपने गुट के सैनिकों को आगाह करते थे। पूर्वजों का मानना है कि राजाओं के समय में यदि कोई आक्रमण करता था तो वे ऐसी चालें अपनाते थे। यहाँ तेलंगाना के जिले के कट्टनगुरु मंडल में ऐतीपामुला गांव में ऐसा ही दुर्लभ पत्थर है। हैदराबाद विजयवाड़ा मुख्य मार्ग पर ग्राम क्षेत्र में नागारा गुट्टा पर दुर्लभ संगीतमय पत्थर है। अतीत के इतिहास की नींव रखने वाले ये पत्थर अब हर किसी को प्रभावित कर रहे हैं। यहाँ की चट्टानें धुन गाती है। संगीत में प्रत्येक ध्वनि माचिस की तरह अलग अलग स्थानों पर सुनाई देती है। मंदिर और स्कूल में घंटी की आवाज 1 किलोमीटर दूर तक सुनाई देती है। इस अजीब चीज को देखने के लिए पर्यटक नागारा गुट्टा तक कतार में लग रहे हैं। यह एक रहस्य है कि क्या इन पत्थरों का निर्माण प्रकृति द्वारा किया गया था या अतीत में राजाओं द्वारा बनवाया गया था। अभी तक यह रहस्य है कि यह संगीत चट्टानों से कैसे निकलती है, लेकिन यहाँ की चट्टानें सम ध्वनियों से गूंजती है। यहाँ की पत्थरों से एक नहीं बल्कि हर पत्थर से 7-7 आवाजें सुनाई देती है। यह बात सुनने में आपको अजीब लग सकती है, लेकिन अतीत के ऐतिहासिक स्रोत अब भी हमें याद दिलाते हैं। वैसे तो पहाड़ी पर बहुत सारे पत्थर हैं, लेकिन कुछ ही पत्थर अलग अलग आवाजें निकाल रहे हैं जो लोगों को हैरान कर रहे हैं। यह संगीत प्रेमियों के लिए इतनी खुशी लेकर आ रहा है जितना किसी और से नहीं। छोटे बच्चे और वयस्क इसका आनंद ले रहे हैं। आवाज बोलने वाले पत्थर केवल हम्पी मंदिर में हैं, लेकिन यहाँ भी हर पत्थर एक अलग धुन गाता है। कई लोग यहाँ चर्चा कर रहे हैं कि अगर सैनिक और लोग ध्वनि प्रदूषण रहित दिनों में इन पत्थरों से टकराएंगे तो वे सतर्क हो जाते थे। पूर्वज कहते हैं कि राजाओं के समय में यदि कोई आक्रमण करता था तो वे ऐसी चालें अपनाते